नमस्ते, स्वागत है मेरे चैनल कढ़ाई करची में। आज मैं बनाऊंगी चटपटा मसाला मूंगफली। तो चलिए शुरू करते हैं इसे बनाना। मसाला मूंगफली बनाने के लिए मैंने लिया है 150 ग्राम भुना हुआ मूंगफली। ये ऑलरेडी रेडीमेड बाजार से मिलता है, आप चाहे तो कच्चे मूंगफली का भी प्रयोग कर सकते हैं। ये हमारे मसाले: नमक स्वाद अनुसार, लाल मिर्च पाउडर 1.5 टीस्पून, आधा चम्मच हल्दी पाउडर, आधा चम्मच गरम मसाला, 3 से 4 चम्मच चावल का पाउडर, 3 से 4 चम्मच बेसन, चाट मसाला 1 चम्मच, आधा छोटी चम्मच आमचूर पाउडर और ये है आधा चम्मच अदरक का पेस्ट। तो चलिए शुरू कर देते हैं बनाना मसाला मूंगफली। तो सबसे पहले एक प्लेट में मैं ये ले लूंगी मूंगफली। उसके बाद इसमें मैं मसाले डालना शुरू कर दूंगी। इसमें मैं डालूंगी अदरक का पेस्ट। आप चाहे तो इसमें लहसुन और हरी मिर्च का पेस्ट भी डाल सकते हैं। उसके बाद अन्य सभी मसाले जैसे हल्दी पाउडर, गरम मसाला, नमक और लाल मिर्च पाउडर, इसे भी डाल दूंगी। इसके बाद मैं डालूंगी चावल का आटा। ये मैंने डाल दिया 3 चम्मच और बेसन 3 चम्मच। चलिए मिक्स करते हैं। इसमें थोड़ा सा पानी ऐड करते हुए हम सभी मसाले को और जो बेसन और चावल का आटा है उसे हम मूंगफली के साथ कोट कर लेंगे अच्छे से। थोड़ा सा चिपचिपा जरूर होगा, लेकिन कोई बात नहीं। थोड़ा थोड़ा करके पानी लें, जैसे मैं ले रही हूं। मूंगफली मसालों के साथ अच्छे से कोट हो गई है। चलिए इसे फ्राई कर लेते हैं। तेल हमारा गरम हो गया है। चलिए मूंगफली को फ्राई कर लेते हैं और आंच मैंने धीमे रखा हुआ है। चलिए मूंगफली तल लेते हैं। धीमे आंच में इसे तलिए। धीमे आंच पर इसको अलटते पलटते हम फ्राई कर लेंगे। अब आखिर के 2 से 3 मिनट मैंने आंच को तेज कर लिया है और इसे मैं अब थोड़ा सा हल्का सा ब्राउन लाल कलर आने तक फ्राई कर लूंगी। चलिए मूंगफली तलकर तैयार है, इसे अब मैं निकाल लेती हूँ। मसालेदार करारे मूंगफली। अब इस गर्मा गर्म भुने हुए मूंगफली में मैं चाट मसाला और आमचूर पाउडर डाल दूंगी। इससे ये बड़ा चटपटा बनेगा और इसको अच्छे से कोट कर लेते हैं और ठंडा होने के बाद इसे हम अच्छे से छुड़ा लेंगे। और फिर आप इसे किसी एयर टाइट डिब्बे में रखकर जब मेहमान आए या मन करे कुछ चटपटा खाने का तो आप इसे खाइए। चटपटे करारे और मसालेदार मूंगफली तैयार है। इस रेसिपी को जरूर अपने घर पर ट्राई कीजिए। अपना अनुभव मेरे चैनल कढ़ाई करची पर जरूर शेयर कीजिए। मेरे चैनल कढ़ाई करची को सब्सक्राइब जरूर कीजिए। इस वीडियो को देखने के लिए आप सभी का बहुत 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 धन्यवाद।